अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। सो ये वीडियो हम लोग शूट कर रहे हैं अदनान भाई के लिए, व्लॉगर्स मिस्टर व्लॉगर। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बताने वाले हैं सोहेल भाई का जो फार्म है एनएस गोट फार्म, शोएब भाई और सोहेल भाई। तो हमसे जो प्रोडक्ट लेते हैं उनका रिव्यू लेंगे, लाइक इनका क्या फीडबैक है, कैसा इनको रिजल्ट मिल रहा है। अस्सलाम वालेकुम सोहेल भाई। वालेकुम अस्सलाम। तो सोहेल भाई कैसा लगा पीएनएस का जो भी आप यूज कर रहे हो फीड वगैरह? मैं तो अभी तीन साल से तो यूज ही कर रहा हूँ। जी माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह रिजल्ट तो बहुत अच्छा है। सबसे अभी अच्छा आप देख रहे हैं सबसे अच्छा आपके सबसे क्या लग रहा है फीड वगैरह में? फीड में तो दाना तो बहुत अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है। उसके बाद अपन लिवर टॉनिक, तो ये तो चीज उसके साथ में फ्री आ जाती है। जी हाँ। तो बैग के साथ में मतलब फ्री है, एक पूरा एक बैग पे नहीं है, 5 बैग पे 5 लीटर का फ्री है। तो ये स्टार्टर के साथ में फ्री आ जाता है। तो माशाल्लाह काफी टाइम से यूज कर रहे हैं। एक्चुअली बीच में ट्रांसपोर्ट नहीं था तो थोड़ा बोलते हैं ना प्रॉब्लम आ गया था। थोड़ा 1-2 महीना प्रॉब्लम हो गया, लेकिन दाना हमारे पास था। ऐसा नहीं था कि भाई खत्म हो गया। 1-2 गोनी हमारी लास्ट तक बच गई थी, बाद में हम लोग ने तब तक हमारा पहुंच गया। तो अभी सोहेल का कंटिन्यू यही फीड पे है कि कुछ और भी चल नहीं रहा है? नहीं, यही फीड पे अपनी। नहीं चल रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह क्या रिजल्ट मिल जाता है आपको इसमें? अल्हम्दुलिल्लाह महीने में एक बकरा 5 से 6 किलो वेडिंग का है। वेट गेन अच्छा आता है और शोएब भाई भी काफी मतलब सेटिस्फाइड है। तो इंशाल्लाह ये दिखाएंगे। इसके अलावा ये भी एक चीज है, ये मिनरल मिक्सचर बोलते हैं। ये भी आप कैसा पिलाते हो, कैसे यूज करते हो उसको? ये पानी में डाल के पिलाते हैं। बहुत अच्छी चीज है, 10 ग्राम पानी में देना चाहिए। तो ये था ओवरऑल एनएस गोट फार्म का रिव्यू। सो हम लोग जैसे फीडबैक ले रहे थे, यहाँ पे आप स्टॉक देख सकते हो। ऐसा नहीं कि सैंपल लेकर आके दिखा रहे हैं, ये इन्होंने 10 गुनी मंगाए थे। तो ये और गोनी 10 गोनी बाकी है, वे मात्र भेज के देंगे। 20 गोनी मंगाए थे, 10 गोनी बेचे। माशाल्लाह। सो यही था ओवरऑल उनका पूरा रिव्यू फीडबैक। सो आप लोग भी अपना ओपिनियन जरूर शेयर कीजिए। ये पेड वाला नहीं है, ये जस्ट एक हम लोग आए थे वीडियो बनाने के लिए तो बना दिए। सो अदनान भाई का भी बहुत बहुत शुक्रिया ये वीडियो कवर करने के लिए।